दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि हिचकी जब किसी को आती है तो वो 5 से 10 मिनट में उस आदमी को इतना परेशान कर देती है, क्योंकि वो एक चीज़ होती है जो कि बार-बार लगातार आपके मुँह से आवाज़ के साथ-साथ आपको भी काफ़ी परेशान करती है। और तो और आप 5-10 मिनट में इतने परेशान हो जाते हो कि आप सोचते हो कि इसे जल्द से जल्दी कैसे ख़त्म कर दिया जाए, और किसी भी नॉर्मली पर्सन को ये 5-10 मिनट में अपने आप ठीक भी हो जाती है। पर क्या आपको पता है कि एक आदमी था जिसका नाम था चार्ल्स ऑब्सर्व ने इसे 68 ईयर्स तक यानी 67 सालों तक लगातार हिचकी आई, और ये एक रिकॉर्ड सा बन गया, और 67 साल ये आदमी अपने हिचकी के साथ अपनी ज़िंदगी काटता रहा।